एक बार की बात है, एक प्यारा सा तोता था, नाम था मिट्ठू। वो रोज एक घर की खिड़की पर बैठकर बच्चों को हंसाया करता था। एक दिन उसने देखा घर वालों ने बाहर एक खाली बिस्किट का डिब्बा रखा। मिट्ठू उड़कर आया और जोर से बोला, अरे डिब्बा खाली, मतलब बिस्किट सब खा गए, मेरे लिए कुछ नहीं बचाया। बच्चे हंस पड़े। तभी मिट्ठू ने अपनी चोंच से डिब्बा उठाया और बोला, ठीक है, मैं इसे बेचकर नया बिस्किट ले आऊंगा। सब हैरान। तोता उड़ते उड़ते बोला, अगर दिमाग हो तो पंख भी काम आते हैं। घर वाले इतने खुश हुए कि सच में उसे बिस्किट दे दिए। और उस दिन से मिट्ठू पूरे मोहल्ले में मशहूर हो गया, जो तोता बातें भी करे और दिमाग भी लगाए।